खांसी के घरेलू उपचार। सर्दी, खांसी, सिरदर्द, जुकाम जैसी कुछ बीमारियां होती हैं जो किसी को भी किसी भी समय हो सकती है। खांसी की समस्या होने पर आप सुकून से कोई काम नहीं कर सकते हैं। खांसी, बदलता मौसम, ठंडा गर्म खाना पीना या फिर धूल या किसी अन्य चीज से एलर्जी के कारण हो सकती है। खांसी होने पर तकलीफ भी ज्यादा होती है। आइए हम आपको खांसी से बचने के कुछ आसान से उपायों के बारे में बताते हैं। सौंफ को पीसकर पानी में खूब देर तक उबालें। जब 1/4 रह जाए तो इसका सेवन गुनगुना होने पर दिन में 3-4 बार करें। तुरंत फायदा होगा। गुनगुने पानी से गरारे करने से गले को भी आराम मिलता है और खांसी भी कम होती है। तुलसी पत्ते, 5 काली मिर्च, 5 नग काला मनुक्का, 6 ग्राम गेहूं के आटे का चोकर, 6 ग्राम मुलहची, 3 ग्राम बनफशा के फूल लेकर 200 ग्राम पानी में उबालें। आधा रहने पर ठंडा कर छान लें। फिर गर्म करके बताशी डालकर रात सोते समय गरम गरम पी जाएं और चादर ओढ़कर सो जाएं तथा हवा से बचें। कैसी भी खुश्क खांसी हो ठीक हो जाएगी। काली मिर्च, हरड़े का चूर्ण तथा पिप्पली का काढ़ बनाकर दिन में 2 बार लेने से खांसी जल्दी दूर होती है। 1 चम्मच शहद में पिसी हुई काली मिर्च मिलाकर पीने से भी खांसी जल्दी ही दूर हो जाती है। 1 चम्मच अदरक का रस में 1/4 शहद एवं चुटकी भर हल्दी मिलाकर लेने से खांसी जल्दी ही दूर हो जाती है। मूली का रस और दूध को बराबर मिलाकर 1 चम्मच दिन में 6 बार लेने से भी शीघ्र लाभ मिलता है। हींग, काली मिर्च और नागरमोथा को पीसकर गुड़ के साथ मिलाकर गोल या बना लें। प्रतिदिन भोजन के बाद 2 गोलियों का सेवन करने से खांसी और कफ में लाभ मिलता है। 1 चम्मच अजवाइन एवं हल्दी मिलाकर गर्म कर ले, फिर उसे ठंडा होने के बाद शहद मिलाकर पीने से खांसी जल्दी ही दूर हो जाती है। खांसी होने पर सेंधा नमक की डली को आग पर अच्छे से गर्म कर लीजिए। जब नमक की डली गर्म होकर लाल हो जाए तो तुरंत आधा कप पानी में डालकर निकाल लीजिए। उसके बाद इस नमकीन पानी को पी लीजिए। ऐसा पानी 2 या 3 दिन सोते वक्त पीने पर खांसी समाप्त हो जाती है। शहद, किशमिश और मुनक्के को मिलाकर लेने से खांसी जल्दी ही ठीक हो जाती है। हींग, त्रिफला, मुलेठी और मिश्री को नींबू के रस में मिलाकर चाटने से भी खांसी में फायदा मिलता है। भुने हुए चने को काली मिर्च के साथ खाने से खांसी बहुत जल्दी गायब हो जाती है। त्रिफला में बराबर मात्रा में शहद मिलाकर पीने से हर तरह की खांसी में फायदा होता है। तुलसी, कालीन, अच और अदरक की चाय पीने से भी खांसी शीघ्र ही समाप्त होती है। पानी में नमक, हल्दी, लौंग और तुलसी पत्ते उबालें। इस पानी को छानकर रात को सोते समय गुनगुना पिएं। इसके लगातार सेवन से 7 दिनों के अंदर खांसी पूरी तरह से समाप्त हो जाती है। खांसी होने पर खांसी को रोकने के लिए मूंगफली, चटपटी व खट्टी चीजें, ठंडा पानी, दही, अचार, खट्टे फल, केला, कोल्ड ड्रिंक, इमली, तली भुनी चीजों को खाने से बचना चाहिए। तारांकन, सूखी खांसी में काली मिर्च को पीसकर घी में भूनकर लेना भी बहुत उत्तम रहता है। पान का पत्ता और थोड़ी सी अजवाइन, चुटकी भर काला नमक व शहद मिलाकर लेना भी खांसी में लाभ देता है। बताशी में काली मिर्च डालकर चबाने से भी खांसी में बहुत शीघ्र कमी आती है।